आज प्रभाश्री फाउंडेशन ने एक ऐसा मौका दिया है कि मैं आप सब लोगों से बातचीत कर सकूं। आज मुझे कहा गया कि मैं अपनी कविताओं का पठन करूं। कविताएं लगभग आज से 35 वर्ष पूर्व जब हम कॉलेज में गए ही थे, तब से हमने ये कविताएं लिखनी शुरू की। और कोई भी कविता जब लिखी जाती है तो उसका कहीं ना कहीं आपको ऐसा मौका मिलता है, आपके घर के व्यक्ति, आपके कॉलेज के टीचर इत्यादि जब आपको प्रोत्साहित और उत्साहित करते हैं, तब आप कविता करना शुरू करते हैं। तो मेरी कविता की भी कहानी कुछ ऐसी ही है। चूंकि हिंदी के शब्दों का हम कॉलेज में भी ठीक प्रयोग किया करते थे, तो एक दिन प्रोफेसर ने हमें पकड़ लिया और कहा कि आप बड़ा अच्छे हिंदी के शब्द प्रयोग करते हैं, तो इसीलिए आप हिंदी की कविता अपनी कॉलेज की वाल मैगजीन के लिए लिखें। उनका प्रोत्साहन और प्रेरणा पाकर वो कविता लिखना शुरू हुआ। और जो सबसे पहली कविता लिखने का मन किया, तो वो कविता प्रकृति प्रेम में ओतप्रोत प्रकृति पर लिखी गई। वो कविता मैं आज आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूँ। कविता का शीर्षक है प्रकृति। पावन जनमानस पर अनंत शक्ति का उद्गार, पावन जनमानस पर अनंत शक्ति का उद्गार, शाश्वत अभिराम अलौकिक कुछ और नहीं प्रकृति है। पावन जनमानस पर अनंत शक्ति का उद्गार, शाश्वत अभिराम अलौकिक कुछ और नहीं प्रकृति है। सर्वस्व न्यौछावर हम पर, सर्वस्व न्यौछावर हम पर, अति अगाध प्रेम व्यवहार पाया है हमने उससे, प्रणाम है उसे प्रकृति है। सर्वस्व न्यौछावर हम पर, अति अगाध प्रेम व्यवहार पाया है हमने उससे, प्रणाम है जिसे प्रकृति है। सर्वत्र है फैली वसुधा पर, अनुपम छटाओं में बिखरी, अचल वन्य रूपाकृति है, श्रद्धेय है वह प्रकृति है। सर्वस्व है फैली वसुधा पर, अनुपम छटाओं में बिखरी, अचल वन्य रूपाकृति है, श्रद्धेय है वह प्रकृति है। तो ये मेरे जीवन की पहली कविता थी, जो कॉलेज में सो कॉल्ड उस समय के कंपटीशन में कॉलेज में सेकंड आई, तो प्रोत्साहन हुआ। हमारे टीचर ने बहुत प्रोत्साहित किया कि आप हिंदी में कविताएं लिखा करें। दूसरी एक ऐसी कविता का उद्गम कैसे हुआ, उसके बारे में भी मैं थोड़ा सा आपसे चर्चा करना चाहूँगा। 8वीं 9वीं के आसपास हमें दुनिया भर के रेडियो स्टेशंस सुनने का शौक चढ़ा। जो विश्व के देश हिंदी में प्रसारण करते थे, तो उसके बहुत सारे देशों को हम सुना करते। और 8:45 से 9 बजे तक मुझे याद पड़ता है कि आकाशवाणी पर समाचार प्रसारित होते थे। और उस समय क्योंकि टीवी का युग नहीं था, तो समाचार हर कोई सुनना चाहता था। तो हर घर में उस समय लगभग 8:45 से 9 हर घर में ही वो समाचार सुने जा रहे होते थे। तो कुछ कुछ मंजर ऐसा बनता है कि आप यूं सोचिए कि हम गली में बाहर निकले और पूरी गली हमने क्रॉस की, क्योंकि हर घर में वो समाचार सुनाई दे रहे हैं। तो आप समाचारों को अनवरत सुन सकते थे। तो ऐसा मन में भाव आया
कि कोई इस समय जब रेडियो स्टेशन पर आता है तो उस समय उसको हर कोई सुनना चाहता है और लगातार सुनता है। हर घर में, हर जगह ऐसे उनकी स्वर सुनाई देता है। तो अगर हम भी कुछ आकाशवाणी में या इस तरह से कहीं बोलें, तो हमारी आवाज़ भी इसी तरह से सब जगह सुनाई दे। उस भावना से ओत-प्रोत एक कविता लिखी, आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। कविता का शीर्षक रखा अनुभूति। बहने दो आवाज मेरी उन्मुक्त गगन में, बहने दो आवाज मेरी उन्मुक्त गगन में, ज्यों सुगंध बहा करती है चंदन वन में। बहने दो आवाज मेरी उन्मुक्त गगन में, ज्यों सुगंध बहा करती है चंदन वन में। तृष्णा पात्र बनाओ मत स्वप्निल नयनों से, तृष्णा पात्र बनाओ मत स्वप्निल नयनों से। मैं मल्यानिल हूँ अपने इस लघु जीवन में। बहने दो आवाज मेरी उन्मुक्त गगन में, ज्यों सुगंध बहा करती है चंदन वन में। जीवन में जो घटता है उसे यथावत घट जाने दो। जीवन में जो घटता है उसे यथावत घट जाने दो। घटित नहीं होगा यदि वह तो इस आलोक में, तम भी मुश्किल से पाऊंगा सिमट जाऊंगा। न बन पाऊंगा जो बनना है लघु जीवन में। बहने दो आवाज मेरी उन्मुक्त गगन में, ज्यों सुगंध बहा करती है चंदन वन में। अगली पंक्तियां कुछ इस प्रकार हैं। झंकृत कर दो सुरवीणा से मेरा तन मन, झंकृत कर दो सुरवीणा से मेरा तन मन। मधुर ध्वनि हो स्फुटित उससे ब्रह्मनाद सी। कर पाऊं मैं नेत्र सजल अविराम भाव से, परम लक्ष्य है ये मेरा शून्य जीवन में। बहने दो आवाज मेरी उन्मुक्त गगन में, ज्यों सुगंध बहा करती है चंदन वन में। ये इच्छाएं उस समय पूरी हुई जब हम ग्रेजुएशन करने के बाद दिल्ली गए और आकाशवाणी दिल्ली पर हमें अपने लिखे हुए लेख प्रसारित करवाने का मौका मिला। हमारी आवाज़ में बहुत सारी रचनाएं प्रसारित हुईं और दिल्ली में मौका मिला कि बहुत बड़े बड़ी हस्तियों को इंटरव्यू करके लाते रहे और आकाशवाणी दिल्ली पर उसका प्रसारण होता रहा। अब एक रचना आपके समक्ष वो प्रस्तुत करता हूं जो एहसास दिलाती है कि मेरी कविता किस तरह से आगे बढ़ी, कैसे धीरे धीरे शब्द एकत्रित होते गए, भाव बनते गए। और इस कविता का एक दूसरा अर्थ भी इस तरह से लेता हूं कि मानो मेरे घर में एक कन्या ने जन्म लिया और उसका नाम मैंने रखा हो कविता। तो वो कविता किस तरह से बड़ी हो रही है या लेखनी वाली कविता किस तरह से आगे बढ़ रही है, उन भावों को प्रदर्शित करती मेरी अगली कविता है जिसका शीर्षक है कविता। ये मेरी
अपनी कविता है। अपने हाथों पाल पोस कर मैंने इसको बड़ा किया है, ये मेरी अपनी कविता है। इसके जन्म की बात कहूँ क्या, इसके जन्म की बात कहूँ क्या, खुशियों की सौगात कहूँ क्या। लाई थी बटोर कर माया, मोह ममता प्यार और छाया। लाई थी बटोर कर माया, मोह ममता प्यार और छाया। कभी रूठना कभी मनाना, धीरे धीरे आगे चलना। जोड़ जोड़ शब्दों की कोई एक छोटी सी बात बनाना। बहुरंगा सा इंद्रधनुष बन कोई सुंदर स्वप्न दिखाना। सब बातों को मेल जोड़कर इसने मुझे बड़ा हर्ष दिया है, ये मेरी अपनी कविता है। अपने हाथों पाल पोस कर मैंने इसको बड़ा किया है, ये मेरी अपनी कविता है। शब्दों से लालायित कर अक्सर मुझे स्नेह बांटा है। ज्ञान शिखा सा दीप जला अंधेरों को दूर किया है। ज्ञान शिखा सा दीप जला अंधेरों को दूर किया है। मार्मिक भावों को पैदा कर मनोमंग से भर डाला है। उत्साह बढ़ाकर खूब रिझाया, जीना मुझे सिखा डाला है। भावों की आधारशिला है, ये मेरी अपनी कविता है। अपने हाथों पाल पोस कर मैंने इसको बड़ा किया है, ये मेरी अपनी कविता है। मातृभाषा से सरल नहीं कुछ, अपनापन इससे ही आया। मातृभाषा से सरल नहीं कुछ, अपनापन इससे ही आया। नित्य सीख जग से ही सब कुछ, अब है यौवन इसने पाया। मुझे बड़ी प्रिय हैं ये पंक्तियां। मातृभाषा से सरल नहीं कुछ, अपनापन इससे ही आया। नित्य सीख जग से सब कुछ, अब है यौवन इसने पाया। सही कर्म से प्रेरित करना, ऐसा इसने ठान लिया है। सही कर्म से प्रेरित करना, ऐसा इसने ठान लिया है। मन की अभिव्यक्त विधा है, ये मेरी अपनी कविता है। मन की अभिव्यक्त विधा है, ये मेरी अपनी कविता है। अपने हाथों पाल पोस कर मैंने इसको बड़ा किया है, ये मेरी अपनी कविता है, ये मेरी अपनी कविता है। एक कविता आपको प्रेम नामक शीर्षक से सुनाता हूं। शीर्षक प्रेम। प्यार से जीवन चलता है, प्यार से रंगत होती है। प्यार से जीवन चलता है, प्यार से रंगत होती है। बिना प्रेम के कैसा जीवन, प्यार से संगत होती है।
प्यार से संगत होती है। प्रथम प्रेम मिलता है माँ से, सारा कुनबा प्यार करे। प्रथम प्रेम मिलता है माँ से, सारा कुनबा प्यार करे। संगी साथी मित्र पड़ोसी, प्रेम से माला माल करे। संगी साथी मित्र पड़ोसी, प्रेम से माला माल करें। जीवन के हर सोपान में अलग अलग सा प्रेम लगे। जीवन के हर सोपान में अलग अलग सा प्रेम लगे। बचपन में अपनापन पाकर हर बच्चा खुशियां पाए। हर बच्चा खुशियां पाए। उसके बाद नव यौवन आता है तो कैसा लगता है। नव यौवन की बात निराली, मन चाही हर चीज मिले। नव यौवन की बात निराली, मन चाही हर चीज मिले। होता कोई किस्मत वाला, प्रेम का जिसे प्रतिकार मिले। होता कोई किस्मत वाला, प्रेम का जिसे प्रतिकार मिले। पहले प्यार से जो कुछ पाया, मन मंदिर उसे अपनाए। पहले प्यार से जो कुछ पाया, मन मंदिर उसे अपनाए। सही सोच से दिशा बदल कर हम दुखों से बच पाए। हम दुखों से बच पाए। ईश्वर से जो प्रेम लगाए, प्रेम सुधा रस बरसाए। ईश्वर से जो प्रेम लगाए, प्रेम सुधा रस बरसाए। संतुष्टि का पान करें हम, जीवन में सुख आ जाए। संतुष्टि का पान करें हम, जीवन में सुख आ जाए। जब तक जियो प्रेम करो बस, दुखों को ना याद करो। जब तक जियो प्रेम करो बस, दुखों को ना याद करो। सदा प्रेम बरसाते जाओ, सदा प्रेम का मान करो। सदा प्रेम का मान करो। प्यार से जीवन चलता है, प्यार से रंगत होती है। बिना प्रेम के कैसा जीवन, प्यार से संगत होती है। प्यार से संगत होती है। इसके बाद कुछ मुक्तक आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूं। भारत का सम्मान चाहिए, सस्ता चीनी सामान नहीं। हरे भरे खलियान चाहिए, सूखे बंजर सुनसान नहीं। भारत का सम्मान चाहिए, सस्ता चीनी सामान नहीं। सस्ता चीनी सामान नहीं। शेर सरीखा नेता चाहिए, शेर सरीखा नेता चाहिए। गिरगिट जैसा इंसान नहीं। कुछ भी बोले कुछ भी कह दे, अदालतों से जा माफी मांगे। कोई ऐसा इंसान नहीं। दृढ़ निश्चयी जज्बात चाहिए, टप्पू जैसा गान नहीं। टप्पू जैसा गान नहीं। हरे गुलाबी पीले नीले, फूलों की बगिया अब महके। हरे गुलाबी पीले नीले, फूलों की बगिया अब महके। कांग्रेस ग्रास के घास फूस सा
जंगली खरपतवार नहीं, जंगली खरपतवार नहीं, भारत का सम्मान चाहिए, सस्ता चीनी सामान नहीं, सस्ता चीनी सामान नहीं। कुछ एक मुक्तक और प्रस्तुत करता हूँ। भारत का इस समय क्या वर्चस्व बनता जा रहा है, उस पर कुछ पंक्तियां हैं। और मौसम वसंत का है। वसंत से नौशाद हो गए हैं, रंगों से खुशियां बिखर गई हैं, खुशियों से आबाद हो गए हैं, ये सच है कि आजाद हो गए हैं। इस जग में अब पहचान हो गई है, अब भारत की शान हो गई है। संसार में हर कोई जानता है, बुद्धिमता को विश्व मानता है, बड़े कामों में सहभागिता है, ऐसा हमें अभिमान हो गया है। दुनिया में आईटी का बोलबाला, भारत के डॉक्टरों का काम निराला, प्रबंधन में भारतीयों का काम अव्वल, हर देश में प्रवास हो गया है। अपने ही देश को संवारना है, नियमों से चले काम यहाँ सारे, सारा देश चले एक भाषा से, ऐसी सोच को उभारना है। बसंत से नौशाद हो गए हैं, खुशियों से आबाद हो गए हैं। और अंत में मैं अपनी वो दो रचनाएं प्रस्तुत करूंगा जो बहुत प्रसिद्ध हुई हैं, लोगों ने उसे बहुत स्वीकारा है, सिर माथे पर लिया है। तो पहली रचना है धरा। वक्त आने पर धरा से कोई क्या ले जाएगा, इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा। मौत आने पर धरा से साथ कुछ ना जाएगा, कर्म फल ही साथ जाएं, बाकी सब रह जाएगा। सुख मिलते या दुख मिलते हैं, जीवन ये कट जाएगा। बीता बचपन गई जवानी, समय चक्र चल जाएगा। मिट्टी का पुतला मिट्टी बनकर मिट्टी में मिल जाएगा। पूरी न होंगी सब इच्छाएं, बुढ़ापा दौड़ा आएगा। इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा। कर्मों के बंधन में बंध कर जीवन कटता जाएगा। कर्म भोग से बच न सका कोई, कितना भाग के जाएगा। कर्म किए जो अगले जन्म में सामने आ जाएगा। सोच समझ कर नेक कर्म कर, फिर पाछे पछताएगा। इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा। शौहरत धन की कीमत है माना, ये काम भी आएगा। शुभ कर्म जो हुआ हो मुझसे, मेरा साथ निभाएगा। प्राण आत्मा जब इस तन से बिलग हो जाने को होगी, सगे संबंधी दौलत यौवन कुछ भी काम ना आएगा। इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा।
पर्यावरण को दूषित ना कर, अपना ये संसार बचा। प्रकृति का सम्मान किया कर, ना झूठा संसार रचा। प्रदूषण विष से धरा बचाने, कोई सुंदर काम तो कर। नहीं बची ये धरा अगर, तो सब धरा रह जाएगा। इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा। उम्र पूरी हो जाए तब कुछ भी काम ना आएगा। जीवन भर का लेखा जोखा सब दिखने लग जाएगा। क्या लेकर आया था जग में, और क्या ले जाएगा। जीते जी अपने कर्मों पर ध्यान अब लग जाएगा। इस धरा का इस धरा पर सब धरा रह जाएगा। अंतिम कविता मैं मन की होली के रूप में आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये सिर्फ कविता नहीं है, एक आवाहन है कि आओ मिलजुल कर हम जिस तरह की होली खेलते आए हैं उससे कुछ हटकर मन की होली खेलें। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। तन से खेल चुके बहु तेरे, मन की खेलें होली। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। होलिका दहन में अवगुण अपने भस्म करें हम सारे। कोई अवगुण इस तन में फिर कभी न पाँव पसारे। दहन करें पांचों विकारों का, जरा न बचने पाए। पवित्र मन से इसको परखें, धूल न जमने पाए। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। सच्चा बनना अच्छा बनना सबको ही भाता है। मीठी बातें शुभ कामना बड़ा सही नाता है। कलयुग खत्म होने पर ही तो सतयुग फिर आता है। खुशी मनाने का मौसम हो, मन को ये भाता है। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। भरा गुणों से जब मानव हो, देव तभी कहलाए। शुभ भावना सबको देकर वही बदले में पाए। खुद को बदलो औरों को बदलें, ऐसा कुछ कर जाएं। और करेंगे हमें देख कर, दिए से दिया जल जाए। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। विकार मिटा कर गुण अपनाएं, बना लें ऐसी टोली। विकार मिटा कर गुण अपनाएं, बना लें ऐसी टोली। स्व परिवर्तन करके अब तुम विश्व बदल हम जोली। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। तन से खेल चुके बहु तेरे, रंग से खेल चुके बहु तेरे, मन की खेलें होली। आओ खेलें मन की होली, दिल की खेलें होली। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये कविताएं पसंद आई होंगी।
आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम। अब आपसे विदा लेता हूँ, आज्ञा चाहता हूँ। धन्यवाद। फिर कभी